मैं आठ पहले के उन परसेंट बंदे बैटरी के पे। पास जा रहा हूँ। है कि बहन है चौधरी, मेरी तो ऐसी पेटी से चमकाई दूरते ही बहन के लंडन है। अब है बहन के चुदाए मंदिर पे मार मैंने दे गाड़ी कहाँ रोकी तो समझो। कि बंदा भरे भरे अब समझो चले गए यही तो होंगे। बात है ना। तो दो मैं को हाथी गिरो भैया मेरे, भैया कि मेरा ही हाथी हो। या कि बहन है चौधरी ऐसा मारो, ये हाथी क्यों मारे, लू लगी पड़ी है। इनके तो ये है वे बहन का तो दिमाग, एक एक बात है भोसड़ी को लेगा बहन को लंड, बहन के चुदाए अब लेके आता गाड़ा बहन के लंड। आप भोसड़ी को